हुआ खूबसूरत मकाओ। ये शानदार मकाओ अपने लाल, नीले और हरे रंगों के साथ आसमान में ऐसे उड़ता है जैसे कोई इंद्रधनुष जिंदा हो गया हो। मकाओ अपनी समझदारी और चंचल स्वभाव के लिए जाना जाता है। यह सिर्फ एक पक्षी नहीं, बल्कि सुंदरता, आजादी और वफादारी का प्रतीक है। यह मुख्य रूप से मध्य और दक्षिण अमेरिका के घने जंगलों में पाया जाता है, जहाँ यह ऊंचे पेड़ों के बीच बड़े ही सुंदर तरीके से उड़ता है और अपनी तेज व खास आवाज से माहौल भर देता है। मकाओ बहुत सामाजिक पक्षी होते हैं। ये अपने साथी के साथ गहरा रिश्ता बनाते हैं और इंसानों की आवाज की नकल भी कर सकते हैं। इनकी मजबूत और मुड़ी हुई चोंच कठोर मेवे और बीज तोड़ने में मदद करती है, जबकि इनका तेज दिमाग इन्हें जल्दी सीखने वाला बनाता है। मकाओ को उड़ते हुए देखना सच में ऐसा लगता है जैसे प्रकृति की कोई खूबसूरत कला जीवंत हो गई हो।